हाय एवरीवन, फिर से एक नई वीडियो पर स्वागत है। दोस्तों, यदि आपकी भी फेसबुक स्टोरी पर म्यूजिक प्रॉब्लम्स आ रहा है तो आज की इस वीडियो में आपको सारा सॉल्यूशन मिलेगा। जैसे कि दोस्तों, आप किसी भी स्टोरी को अपनी स्वयं की हो या किसी और की स्टोरी को आप प्ले करते हैं फेसबुक पर जाकर के, तो उसमें कोई भी म्यूजिक नहीं आ रहा है या आपकी जो स्टोरी होती है वो प्ले नहीं हो पा रही है। तो इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन करने के लिए आपको सर्वप्रथम क्या करना है, इसके लिए आपको अपने फेसबुक जो एप्लीकेशन होता है उस पर आपको क्लिक करके रखना है। क्लिक करके रखने के बाद में आपको आई बटन पर सिंपल से क्लिक कर देना है। आई बटन पर आप जैसे क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको दिखाई देता है स्टोरेज यूज। इस स्टोरेज यूज पर आपको सिंपल से क्लिक करना है। क्लिक कर देने के बाद में यहाँ पर आपको दो ऑप्शन दिखाई देता है, क्लियर कैचे एंड मैनेज स्पेस। तो यहाँ पर आपको दोनों को क्लियर कर लेना है। एंड यहाँ पर दोनों को इस तरीके से क्लियर कर देने के बाद में आपको क्या करना है, इसको आपको बैक कर देना है। और उसके बाद में दूसरा जो स्टेप आपको करना है, वो दूसरा स्टेप भी आपको करना क्या है, तो दूसरा स्टेप करने के लिए आपको अपने प्ले स्टोर पर चले जाना है। प्ले स्टोर पर आप जैसे ही जाते हैं, यहाँ पर आपको सर्च ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ पे आपको फेसबुक एप्लीकेशन को अपडेट कर लेना है। यहाँ पर जैसे कि देख सकते हैं, यहाँ पर ये अपडेट मांग रहा है, तो यहाँ से आपको अपने फेसबुक जो एप्लीकेशन है इसको सिंपल से अपडेट कर लेना है। यहाँ से अपडेट कर देने के बाद में क्या होगा, आपकी प्रॉब्लम होगी वो सोल्व हो जाएगी। एंड यदि फिर भी आपकी प्रॉब्लम सोल्व नहीं होती है तो इसके लिए आपको तीसरी टिप्स में बता रहा हूँ, आपको फेसबुक एप्लीकेशन को ओपन करना है। ओपन कर देने के बाद में यहाँ पर आपको क्या करना है, जो अपनी स्टोरी है उसके आपको यहाँ से एक स्क्रीनशॉट ले लेना है। एंड कुछ इस प्रकार से आपको स्क्रीनशॉट ले लेने के बाद में क्या करना है, थ्री डॉट पर आपको सिंपल से क्लिक कर देना है। क्लिक कर देने के बाद में यहाँ पर आपको क्या करना है, हेल्प एंड सपोर्ट वाला एक ऑप्शन दिखाई देता है। इस हेल्प एंड सपोर्ट पर आपको सिंपल से क्लिक कर देना है। क्लिक कर देने के बाद में यहाँ पर आपको नीचे की साइड में एक ऑप्शन दिखाई देता है, रिपोर्ट ए प्रॉब्लम। इस रिपोर्ट ए प्रॉब्लम पर सिंपल से क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं, यहाँ पर आपको नीचे की साइड में एक ऑप्शन दिखाई देता है, कंटिन्यू टू रिपोर्ट ए प्रॉब्लम। इस पर आपको सिंपल से क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर एक रिपोर्ट बनाई जाएगी। इंक्लूड पर आपको सिंपल से क्लिक करना है। क्लिक कर देने के बाद में यहाँ से आपको क्या करना है, नीचे की साइड स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन कर देने के बाद में यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देता है, स्टोरेज वाला। जैसे कि आप देख सकते हैं, यहाँ पर स्टोरेज वाला जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस स्टोरेज वाला ऑप्शन पर सिंपल से क्लिक करना है। क्लिक कर देने के बाद में यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको लिखना है, तो यहाँ पर आपको लिखना है क्या है, डियर फेसबुक टीम प्लीज माय स्टोरी म्यूजिक प्रॉब्लम सोल्व। इस प्रकार से आपको लिखना है। यहाँ पर कुछ इस प्रकार लिख देने के बाद में यहाँ पर आपको अपलोड फ्रॉम फोन पर आपको सिंपल से क्लिक कर देना है। क्लिक कर देने के बाद में यहाँ पर आपने जो स्क्रीनशॉट लिया था उसको आपको यहाँ पर पेस्ट कर देना है। कुछ इस प्रकार से ऐसे आप पेस्ट कर देने के बाद में यहाँ पर आपको ऊपर की साइड में सेंड वाला ऑप्शन दिखाई देगा। इस सेंड पर आपको सिंपल से क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस प्रकार सेंड पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर फाइनली बग रिपोर्ट, जो ये फेसबुक पर अभी बग चल रहा है बहुत बड़ा, इसकी रिपोर्ट कर दी जाएगी और ये आपके कुछ समय में सोल्व हो जाएगी। जैसे कि यहाँ पर थैंक्स बता दिया कि आपकी जो रिपोर्ट की थी आपने वो सक्सेसफुल हो चुकी है और आपके कुछ ही देर में यहाँ पर आपकी जो होगी ये स्टोरी, इसमें म्यूजिक प्रॉब्लम्स हट जाएगी और आप अच्छी तरीके से इसमें आपकी जो स्टोरी होगी उस पर म्यूजिक आने लगेगा और आपकी स्टोरी चलने लगेगी। तो दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। मिलता है किसी नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए सभी दोस्तों को जय हिंद, वंदे मातरम।